तो ये रहा पंटर्स, छोटे वाले पंटर्स, और इनके लिए हम ले आए हैं फिर से नेस्टिंग मटेरियल। अभी अब सर्दियों के लिए अपना घर बनाएंगे, काम पे लग गए। जस्ट अभी लाया, मुझे 1 सेकेंड वॉइस को रखे हुए और उन्होंने काम करना स्टार्ट कर दिया। वेरी गुड। देखो बनाओ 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 भाई, घर बनाओ, मस्त वाला घर बनाना। कोको ये लो, ये भी आ गया। हाँ भाई, तेरे को कोई पूछ ही नहीं रहा था क्या? इधर आ, इधर आ। इसके अंदर कुछ भी